तभी ये मोटू भालू रस्सी काट देता है। फिर इधर ये भालू खाने की तैयारी करता है, तभी ये कुत्ता प्लानिंग करता है, फिर रस्सी डालता है। रोम रोम भाइयों। लेकिन फिर ये कुत्ता इस बार नंबर बदल कर मोटे भालू की सारे खाना चोरी कर लेता है। अरे क्या फिर ये भालू दूसरे जगह पर आ गया। आ गई माल आ गया। लेकिन फिर भालू साले को बम से उड़ा दूंगा ये। कोई कुछ नहीं बोले। बहुत मजा आ रहा है यार। लेकिन ये भालू चेक करने लगता है, तभी मुंह में तभी भालू पेड़ के ऊपर चला गया। फिर इधर ये हरामी कुत्ता तभी अब बताओ मैं क्या ये डंबल को देखकर भालू